good, yeah. So far, so good. Positive response मिला है, but I always wait for D-Day when the film releases and the audience gives their response. So I'm really nervous and excited for that. But I want to see how the screening goes. It's all close friends and family, and yeah, quite interested. But till then, whoever have come out has come out with tears. So any emotional touching moment would you like to share with us? From the film? Yes. अरे मेरे लिए तो फुल फिल्म इमोशनली है, तो मैं तो वैसे भी अपनी फिल्म खुद की फिल्म में रोऊंगी नहीं, बट आई फील लाइक आई शुड वेट फॉर द फिल्म, पीपल टू सी द फिल्म एंड देन यू वुड नो वेदर व्हाट आर द इमोशनल कॉल्स दैट आर रियली टच्ड. But everyone is so scared of T20, that is India. Done, thank you. Wish for Indian team. That's it. Of course, I always love to wish India very, very lots of love and lots of luck, and yeah, go kill it. Thank Holy you. plans if you had anything. Done. No, go watch Kapoor and Sons. No Holi. Hi, what's up? So the holy plans, everyone is holding. थोड़ा पीछे. Yes. हाँ एक सेकंड ना, hold on. सिद्धार्थ. Yes. मैं जितना भी पिक्चर देखी है सारे रो के आए हैं सर बाहर. अच्छा. How's the response you've been getting for now? बहुत अच्छा, हमें बहुत मज़ा आ रहा है लोगों को रुलाने में, और अच्छी बात है. आई थिंक पीपल आर लाइकिंग द फिल्म, दे आर इनटू द फिल्म. सबसे पॉजिटिव रिस्पांस आया है, बहुत ही इंकरेजिंग रिस्पांस आया है कि कुछ नया लग रहा है. शकुन की डायरेक्शन और राइटिंग की बहुत तारीफ़ की जा रही है, तो हम बहुत खुश हैं. हम कंप्लेन नहीं कर रहे हैं, अब कल का ईगली इंतज़ार कर रहे हैं. तो आपको किस तरीके की अभी बस कुछ घंटों में आपको पता चल जाएगा. इस पिक्चर में सिर्फ रोने का नहीं है. आई थिंक पूरी एक जैसे हम कहते रहते हैं फैमिली में हंसी मजाक मस्ती, और उसी के बाद जो एंड में रोने को होता है तो फील करते हैं. Touching moment that is close to your heart, would you like to share with us? इन द फिल्म Yes. you'll see it now. I think very close. There's no point talking about the movie. I feel एक एक्सपीरियंस है, कोई नई कहानी है, something very well written by Shakun and Aisha, and directed, and people are really liking it. So just look for it. But all of us, Siddharth. हाँ, Everyone is so low scared color. of 2020, that is India-Pakistan match tomorrow. We are not here to talk about the match. Done. Come. What do we do? T20. Best of luck. May India win. Are you excited for the Kapoor and Yes, really excited. I love all the songs and I'm really looking forward to it. But everyone has said that everyone has come out with tears. So are you going to also cry in the movie? I'm sure everybody's saying this, so I'm sure I'll come out emotional as well. You'll see my tears. क्या कहना चाहूँगा यार, आप जरूर जाके देखिए कपूर एंड सन्स. फॉरगेट T20. Watch Kapoor and Sons. What's the USP of the movie? USP, I think it's a relatable family drama. मतलब एक स्वीट सी कहानी है, बड़ी हार्टफेल्ट सी स्टोरी है, और इस तरह की फिल्में मुझे लगता है बनती बहुत कम है, जो कि बहुत सिंपल हो, एंड दे मेड फॉर द लव ऑफ फिल्म मेकिंग. एंड मुझे लगता है कि कोई इसके अंदर गैर ज़रूरी चीज़ प्लग इन करने की ज़रूरत नहीं है. कहानी खुद इतनी मुकम्मल है कि इसमें कुछ और डालने की ज़रूरत नहीं, कुछ और मसाला छिड़कने की ज़रूरत नहीं है. सो आई थिंक द मूवी इटसेल्फ इज सो एंटरटेनिंग एंड सो फुल ऑफ लव दैट पीपल विल वॉच इट. काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है मूवी को लेकर, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने देखी अब तक, जिन लोगों को पसंद आई है. आप लोग हमारे टैलेंट को सराह रहे हैं, हमारी फिल्म की को आगे पुश कर रहे हैं. आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत होली भी आ रही है, तो होली पे क्या कहना चाहेंगे फैंस से? हैप्पी होली टू एवरीवन. एंड क्या प्लान है आपका होली को लेकर? अभी तो मैं फ़िलहाल बस टच बेस हॉप स्कॉच कर रहा हूँ. मैं वापस आके काम शुरू हो रहा है, तो काम में फ़ौरन से पहले लग जाऊँगा, लेकिन शायद कहीं पे को मौका मिला तो ज़रूर सेलिब्रेट करेंगे. किस तरीके से आप सेलिब्रेट करने वाले हो होली? किस तरीके से, मैं ये तो बता रहा हूँ. अनफॉर्चुनेटली अभी बड़ा हॉप स्कॉच चल रहा है, वो कॉन्स्टेंट ना सिटी टू सिटी चल रहा है. तो होली वाले दिन में जो है प्रॉब्ली हवा में होऊंगा, तो हवा में मैं कुछ थोड़ा सा रंग शंग फेंक के कुछ कर लूँगा. अरे बहुत एक्साइटेड है, लेकिन मैं कपूर एंड सन्स के बारे में ज़्यादा एक्साइटेड हूँ यार. फिलहाल नो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान T20, ओनली कपूर एंड सन्स.